दोस्तों स्वागत है माय यूट्यूब चैनल शिवम डे में। दोस्तों आज साउंड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे। साउंड इफेक्ट दोस्तों जो हमारे वीडियो की क्वालिटी 0 से 100 तक बढ़ा देता है, इतनी बेस्ट अच्छी क्वालिटी की वीडियो बना देता है साउंड इफेक्ट। दोस्तों कुछ इस तरीके से साउंड इफेक्ट आज हम आपको बताएंगे, जो आप अपने वीडियो में अगर लगा रहे हैं तो वीडियो की क्वालिटी एक नंबर की हो जाएगी। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छे क्वालिटी के साउंड इफेक्ट सारा कुछ मैं आज बताऊंगा दोस्तों। भाई पर कोई ये नहीं बताता कि वीडियो डाउनलोड कैसे करें। मैंने बहुत से दोस्तों को देखा है, वीडियो ये बता देते हैं कि ये साउंड इफेक्ट, वो साउंड इफेक्ट, पर कोई ये नहीं बताता कि साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। हाँ, मैं आज बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने वीडियो में एक क्लिक करने से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के एंड तक बने रहिए। वीडियो के एंड में मैं आज बताऊंगा कि साउंड इफेक्ट आप एक ही क्लिक करने से आप किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। पहले मैंने कुछ साउंड इफेक्ट अपनी स्क्रीन पे ऐड कर दिए, इनको देख लीजिए। दोस्तों साउंड इफेक्ट मैं अपनी स्क्रीन पे प्ले करके आपको दिखा रहा हूँ, आप इनको नोट करते रहिएगा। ये सारे साउंड इफेक्ट दोस्तों मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा किस तरीके से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आता है आपको दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Oh shit! Oh shit! Oh shit! दोस्तों अब बात करते हैं साउंड इफेक्ट के डाउनलोडिंग के बारे में। दोस्तों मैंने अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक दे दिया है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया वीडियो ओपन होगा। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दोस्तों वो गूगल ड्राइव, ये सारे साउंड इफेक्ट के गूगल ड्राइव का लिंक दे दिया। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। इन सारे साउंड इफेक्ट जो मैंने अभी वीडियो में आपको दिखाया दोस्तों, सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे शो हो रहे हैं। आप इन पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपके फोन में डाउनलोड हो जाएंगे, आपके गैलरी में सेव हो जाएंगे।